दोस्तों इन भाई साहब की अम्यूजमेंट पार्क में नई नई जॉब लगी होती है जहां पे इन्हें थैनोस बनकर बच्चों को खुश करना होगा। तो ये भाई साहब मार्केट से थैनोस का सूट ले आते हैं और सूट को पहनने लगते हैं। लेकिन यहाँ पर एक और प्रॉब्लम है कि इन भाई साहब से पार्क वालों ने एक शर्त रखी है कि अगर बच्चे इनको देखकर इन्हें असली थैनोस समझेंगे तो तभी इन्हें ये जॉब मिलेगी। तो ये भाई साहब भी पार्क वालों का चैलेंज एक्सेप्ट कर लेते हैं। अब क्या ये भाई साहब बच्चों को हैरान कर पाएंगे? लेकिन वो देखने से पहले माँ से तो सभी प्यार करते हैं, लेकिन अगर जो अपने पापा से भी प्यार करते हैं वो वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट में आई लव यू पापा लिख दें। तो गाइस यार फाइनली इन भाई साहब ने थैनोस के सूट को अच्छी तरह से पहन लिया, जिसे देखकर तो सभी बच्चे हैरान हो गए।